हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल सरल देसी उपचार में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपको सर्दी में होने वाले जुकाम, नज़ला व बुखार का एक सरल और प्रभावी इलाज बताने जा रहा हूँ। पर उससे पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारी नई व उपयोगी वीडियो की सूचना आपको प्राप्त हो सके। तो दोस्तों, सर्दियों में ठंड लगने के कारण अक्सर आपको भी नज़ला, जुकाम व कभी-कभी बुखार भी हो जाता होगा। देखने में तो ये छोटी सी बात है, मगर बड़ी तकलीफदेह होती है, खासकर बच्चों को। तो दोस्तों, इसके प्रभावी इलाज के लिए आपको सिर्फ 4 चीज़ें चाहिए, जो हर वक्त आपके घर में मौजूद रहते हैं। आप लिख लें। नंबर 1, 7 पत्ते तुलसी के। नंबर 2, 5 लौंग। नंबर 3, सेंधा नमक स्वाद के अनुसार। नंबर 4, 1 गिलास पानी। तो दोस्तों, सबसे पहले तुलसी के 7 पत्ते व 5 लौंग को कूटकर दरदरा कर लें। फिर इन्हें 1 गिलास पानी में डालकर पका लें। पकते पकते जब पानी आधा रह जाए तो स्वाद के अनुसार सेंधा नमक डालकर गरम गरम पी लें। यह काढ़ा पीकर कुछ समय के लिए एक मोटा कपड़ा ओढ़कर पसीना ले लें। इससे आपका बुखार तुरंत ही उतर जाएगा और सर्दी, जुकाम व खांसी भी ठीक हो जाती है। इस काढ़े को दिन में 2 बार 2-3 दिनों तक ले सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और कमेंट करके हमारा उत्साह बढ़ाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई और उपयोगी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। हेलो।